नाज़रीन बिस्मिल आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे नबी करीम अलैहि वसल्लम की भूख का वाक़ वीडियो को शुरू करने से पहले हमारे चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दें हजरत सैयद ना फातमा तो जहरा रज़ील्ला को नबी करीम सल्लाम से बहुत मोहब्बत थी एक बार आप रजी अल्लाह तहा नबी आलाम के घर तशरीफ लाई लाईं आप्लाम ने पूछा कैसे आना हुआ आप रजी अल्लाह ने दुभटे का पलू खोला इसमें आधी रोटी थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करके कहा अब्बा जान आपके लिए तोहफा लाई हूँ पूछा ये कैसे अर्ज़ किया हम कई दिनों से भूखे थे हजरत अली हज़रतली अनहा ने कुछ काम किया जिसके औज़ इन्हें चंद पैसे मिले और आटा ले के आए मैंने इसकी रोटियां पकाई एक एक हसन हुसैन रजी अल्लाह तहा और अली अनहा ने खाई और एक साइल को दी जब मैं अपने हिस्से की रोटी खा रही थी तो दिल में खयाल आया फातिमा तुम रोटी खा रही हो पता नहीं अब्बा जान को खाने को कुछ मैसर है भी के नहीं इसलिए अपनी बकिया आधी रोटी आप इस्लाम की में लाई हूँ ये हदिया कबूल फरमा लीजिए हजूर नबी करीम अलैहि वसल्लम ने फरमाया फातिमा कसम है मुझे अपने रब की तीन दिन गुजर गए हैं तेरे बाप के पेट में खाने का एक लुकमा भी नहीं गया अल्लाह अकबर प्यारे भाइयों और दोस्तों दो जहानों के सरदार का ये आलिम है कि तीन दिन से कुछ नहीं खाया पाके काट रहे हैं और आज के हमारे हुक्मरानों को देखिए कि खाने के मेज़ पर सत्तर तरह के खाने मौजूद होते हैं लेकिन इन्हें गरीब आवाम की कोई परवाह नहीं है गरीब लोग भूख से मर रहे हैं लेकिन इन हुक्मरानों को कुछ खबर नहीं है अल्लाह हम सब के हालों पर रहम फरमाए आमीन आलमीन ये है आज की हमारी वीडियो हमारा चैनल इस्लामिक हिस्ट्री ऑफिशियल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलेगा मिलते हैं अगली वीडियो में